जय ଜଗନ୍ନାଥ। ପିଲାମାନେ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଆନ ଷ୍ଟଡି ପଏଣ୍ଟକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି ମୁଁ ପ୍ରଶାନ୍ତ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଏସ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଶୁଭାଯାଉଛି ନା ନାହିଁ ମୋତେ ଇନଫର୍ମ କରିକି ଜଣାଅ ମେସେଜ କରିକି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଏସ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଶୁଭାଯାଉଛି ନା ନାହିଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋ ଭଏସ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଶୁଭାଯାଉଛି ତ ମୋତେ ମେସେଜ କରିକି ଇନଫର୍ମ କରାଅ। ଠିକ ଅଛି, ଆଜି ହେଉଛି ଆମର କ'ଣ ନା ବୁଲେଟ୍ ଫାୟାର୍ର କ୍ଲାସ୍ ନମ୍ବର 4। ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା କ'ଣ ନା ପୋଲ୍ କୋର୍ ଆଣ୍ଡ ପୋଲ୍ସ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଯେତକ ପୋଲ୍ କୋର୍ ଆଉ ପୋଲ୍ ସୁର ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼ିଛି, ୱାନ୍ ଲାଇନ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ବିଟ୍ ବାଇ ବିଟ୍ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଲା, ପୋଲ୍ ସୁ ଅଫ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍ ଲାମିନେଟେଡ୍ ଟୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କହିଲା, ଯେଉଁ ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁକୁ ଲାମିନେସନ୍ କରାଯାଇଛି, କ'ଣ ପାଇଁ ଆମେ ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁକୁ ଲାମିନେସନ୍ କରୁଛେ। ମନେ ରଖିବ, ଡିକ୍ରିଜ୍ ଇଡି କରେଣ୍ଟ ଲସ୍, ଇଡି କରେଣ୍ଟ ଲସ୍କୁ ରିଡ୍ୟୁସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ପୋଲ୍ ସୁକୁ ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ଲାମିନେସନ୍ କରୁଛୁ। ପଚାରିବ, ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁକୁ ଆମେ କ'ଣ ପାଇଁ ଲାମିନେସନ୍ କରୁଛୁ ନା ଡିକ୍ରିଜ୍ ଇଡି କରେଣ୍ଟ ଲସ୍। ଭେରି ଗୁଡ୍। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ, ଇନ୍ ଏ ଡିସି ଜେନେରେଟର ତ ଜେନେରେଟେଡ୍ ଇଏମ୍ଏଫ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ। ଗୋଟିଏ ଡିସି ଜେନେରେଟରରେ ଡିସି ଜେନେରେଟର କାହା ସହିତ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ ନା ପୋଲ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ ସହିତ। ଡିସି ଜେନେରେଟର କାହା ସହିତ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ ନା ଡିସି ଜେନେରେଟର ପୋଲ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ ସହିତ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଇନ୍ ଏ ଫୋର୍ ପୋଲ୍ ଡିସି ମେସିନ୍, ଗୋଟିଏ ଫୋର୍ ପୋଲ୍ ଡିସି ମେସିନ୍ର କ'ଣ ଥାଏ ନା ଅଲ୍ଟରନେଟର ପୋଲ୍ ଆର୍ ନର୍ଥ ସାଉଥ। କେବେ ହେଲେ ସିଙ୍ଗିଲି ନର୍ଥ ପୋଲ୍ ରହିବ ନାହିଁ, କେବେ ହେଲେ ସିଙ୍ଗିଲ ସାଉଥ ପୋଲ୍ ରହିବ ନାହିଁ, ଅଲ୍ଟରନେଟର ପୋଲ୍ ରହିବ। ମାନେ ଗୋଟେ ନର୍ଥ ପୋଲ୍ ରହିଲେ ଗୋଟେ ସାଉଥ ପୋଲ୍ ରହିବ, ଆଉ ଗୋଟେ ନର୍ଥ ପୋଲ୍ ରହିଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ସାଉଥ ପୋଲ୍ ରହିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ଫୋର୍ ପୋଲ୍ ଅଛି, ଦୁଇଟା ନର୍ଥ ପୋଲ୍ ଅଛି, ଅଲ୍ଟରନେଟର ଅନୁସାରେ ଦୁଇଟା ସାଉଥ ପୋଲ୍ ମଧ୍ୟ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ହେଉଛି। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଦ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଫ୍ ପୋଲ୍ ସୁ ଇନ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍, ଦ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଫ୍ ପୋଲ୍ ସୁ ଇନ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍। ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁର କାମ କ'ଣ ନା ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁର କାମ ହେଉଛି ୟୁନିଫର୍ମ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିବ। ଯିଏ ପଚାରିବ ତମକୁ ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁର କାମ କ'ଣ ନା ଡିସି ମେସିନ୍ରେ ପୋଲ୍ ସୁର କାମ ହେଉଛି ୟୁନିଫର୍ମ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିବ। କ'ଣ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିବ ନା ୟୁନିଫର୍ମ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିବ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଲା, ପୋଲ୍ ଅଫ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍ ଆର୍ ଅଫ୍ଟେନ୍ ଲାମିନେଟେଡ୍। ଲାମିନେଟେଡ୍ କ'ଣ ପାଇଁ କରାଯାଉଛି, ଅଫ୍ଟେନ୍ ଲାମିନେଟେଡ୍ ପୋଲ୍କୁ ନା ରିଡ୍ୟୁସ୍ ପଲ୍ସେସନ୍ ଲସେସ୍। ଏଇଟା ବି ଆଉ ଗୋଟେ ଲସେସ୍ ଇଡି କରେଣ୍ଟର କ'ଣ, ରିଡ୍ୟୁସ୍ ପଲ୍ସେସନ୍ ଲସେସ୍। ପଲ୍ସେସନ୍ ଲସେସ୍କୁ ରିଡ୍ୟୁସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଡିସି ମେସିନ୍କୁ ଆମେ ଅଫ୍ଟେନ୍ କ'ଣ କରୁଛେ ନା ଲାମିନେସନ୍ କରୁଛେ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଦେଲା, ଦ ପୋଲ୍ ସୁ ଅଫ୍ ଏ ଡିସି ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଜେନେରେଟର୍ ଇଜ୍ ମେଡ୍ ଅଫ୍। ପଚାରିଲା, ଗୋଟେ ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଡିସି ଜେନେରେଟର୍ଟା ପୋଲ୍ ସୁଟା କେଉଁଥିରେ ତିଆରି ନା ଗୋଟେ ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଡିସି ଜେନେରେଟରଟା ପୋଲ୍ ସୁର ରେସିଡୁଆଲ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମେଟେରିଆଲରେ ତିଆରି। କୋଉ ମେଟେରିଆଲରେ ତିଆରି ନା ରେସିଡୁଆଲ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମେଟେରିଆଲରେ ତିଆରି। ନେକ୍ସଟ ପଏଣ୍ଟ ହେଉଛି ପୋଲ୍ କଏଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଫିଲ୍ଡ କଏଲ୍। ଏଥିରୁ ଯେତେଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି ପୋଲ୍ କଏଲ୍ ଆଉ ଫିଲ୍ଡ କଏଲ୍ ସବୁତକ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। କ'ଣ କହିଲା ନା, ଇନ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍ ସେପ୍ ଅଫ୍ ଦ ମେନ୍ ଫିଲ୍ଡ ଫ୍ଲକ୍ସ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍। ଯୋଉ ଗୋଟେ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ମେନ୍ ଫିଲ୍ଡ ର ଫ୍ଲକ୍ସ ଯୋଉ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ହଉଛି ତାର କୋଉ ପ୍ରକାର ସେପ୍ ଅଛି ନା ଟ୍ରାପିଜୋଡିଆଲ ସେପ୍। କୋଉ ପ୍ରକାର ସେପ୍ ନା ଟ୍ରାପିଜୋଡିଆଲ ସେପ୍, ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ବାରମ୍ବାର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। କୋଉଠି ପଡିଥିଲା ନା ଆର୍ଆର୍ବି ଜେଇ 2019 ମସିହାରେ, ଗତଥର ଯୋଉ ଜେଇ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଇଥିଲା ସେଥିରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡିଥିଲା। କ'ଣ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡିଥିଲା ନା, ଇନ୍ ଏ ଡିସି ମେସିନ୍ ସେପ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫ୍ଲକ୍ସ, ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଫ୍ଲକ୍ସ ର ସେପ୍ କୋଉ ଭଳିଆ ନା ଟ୍ରାପିଜୋଡିଆଲ। ପିଲା ମାରି ଦିଅନ୍ତି ସାଇନସୋଡିଆଲ, କିନ୍ତୁ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ନା ଟ୍ରାପିଜୋଡିଆଲ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଦ ଫିଲ୍ଡ ଅଫ୍ ଏ ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଜେନେରେଟର୍ ଇଜ୍ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ବାଇ। ଫିଲ୍ଡ ଅଫ୍ ଏ ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଡିସି ଜେନେରେଟର୍ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ବାଇ କ'ଣ ନା ଇଟ୍ସ ଓନ୍ କରେଣ୍ଟ, ନିଜ କରେଣ୍ଟ ଦ୍ୱାରା ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ହଉଛି କିଏ ନା ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଡିସି ଜେନେରେଟର୍। ପଚାରିବ, ସେଲ୍ଫ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଡିସି ଜେନେରେଟର୍ କାହା ଦ୍ୱାରା ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ହଉଛି ନା ଇଟ୍ସ ଓନ୍ କରେଣ୍ଟ, ନିଜ କରେଣ୍ଟ ଦ୍ୱାରା ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ହଉଛି। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍,
द एक्साइटिंग कॉयल ऑफ एनी डीसी मशीन आर वुंड, एक्साइटिंग कॉयल ऑफ ए डीसी मशीन कह द्वारा उंड थाए ना पोल द्वारा उंड थाए, एक्साइटिंग कॉयल ऑफ ए डीसी मशीन कह द्वारा उंड थाए ना अराउंड द पोल, पोल दिहरे उंड थाए, एडा कोडी आसतिला ना एसएससी जेई 2017 रे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन ईएमएफ इंड्यूस इन द वाइंडिंग ऑफ एन आर्मेचर डीसी जनरेटर व्हेन आर्मेचर इज रोटेट, जेते बेले आर्मेचर रोटेट करूची कहा चारि पखरे आर्मेचर रोटेट करूची ना मैग्नेटिक फील्ड चारि पटे, कहा चारि पटे आर्मेचर रोटेट करूची ना मैग्नेटिक फील्ड चारि पटे आर्मेचर रोटेट करूची। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए डीसी जनरेटर क्रिटिकल रेजिस्टेंस रेफर, कोटे डीसी जनरेटर रे क्रिटिकल रेजिस्टेंस कहा को रेफर करा जाउची ना फील्ड साइड रे क्रिटिकल रेजिस्टेंस को रेफर करा जाउची, डीसी जनरेटर रे जो क्रिटिकल रेजिस्टेंस कहा को रेफर करा जाउची ना फील्ड साइड की हमर कौन ना क्रिटिकल रेजिस्टेंस रेफर करा जाउची। इन ए डीसी मशीन द शेप ऑफ मैग्नेटिक फील्ड फ्लक्स इन ए डिस्ट्रीब्यूशन फ्लक्स, पचारला डीसी मशीन ने जो मैग्नेटिक फील्ड फ्लक्स जायतिला, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रापीजोडियल नहले अदर ना ताको कोन कहि परिबा ना फ्लैट टेप, एटा इंपोर्टेंट अदर वाडा न जानथिले तमे क्वेश्चन टाको अटेंड करि परिबो नाही, कौन डीसी मशीन नो मेन फील्ड फ्लक्स को टाइप रो वेवफॉर्म फॉर्मेशन करूची ना ट्रापीजोडियल नहले फ्लैट टेप वेवफॉर्म कोन करूची से फॉर्मेशन करूची। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लैशिंग द फील्ड ऑफ ए डीसी जनरेटर मींस, फ्लैशिंग माने कौन ना क्रिएटिंग रेसिडुअल मैग्नेटिज्म बाय ए डीसी सोर्स, फ्लैशिंग माने कहिले कौन बुझिबो ना फ्लैशिंग माने कहिले क्रिएटिंग रेसिडुअल मैग्नेटिज्म बाय ए डीसी सोर्स, ए जो डीसी सोर्स द्वारा क्रिएट करा जायतिबा रेसिडुअल मैग्नेटिज्म को हमें टेक्निकल मीनिंग रे कहचो फ्लैशिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन द फ्लक्स पर पोल ऑफ ए डीसी जनरेटर इज हाफ बट इज स्पीड इज डबल द जनरेटेड ईएमएफ, आमे जानिछे जनरेटेड ईएमएफ रे कोन जते बेले फ्लक्स पर पोल हाफ हबो स्पीड डबल हबो, आमे जानिछे इज इज इक्वल टू पी 5 बाय जेड एन बाय 60 ए, पोल आउ स्पीड रो रिलेशन कोन ना इनवर्स, गोटे दिगुणा बढिछि गोटे दिगुणा कमुछि तेबेले कोन कहिबो ना रिमेन कांस्टेंट, गोटे दिगुणा पटे बढिला आळो के पटे तो दिगुणा कमि जाउछि ना किछि इनक्रीज डिक्रीज हबो ने आंसर कोन ना रिमेन कांस्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए डीसी जनरेटर द फ्लक्स प्रोड्यूस बाय द फील्ड वाइंडिंग इज मैक्सिमम, पचारुची गोटे डीसी जनरेटर रे आमर जते बेले फ्लक्स प्रोड्यूस होची केते बेले मैक्सिमम हो, जते बेले कोरटा सैचुरेटेड करिवो, जते बेले डीसी जनरेटर रे कोरटा सैचुरेटेड करिवो सेते बेले आमर मैक्सिमम फ्लक्स प्रोड्यूस होबो, पचारिबो डीसी जनरेटर रे मैक्सिमम फ्लक्स केते बेले प्रोड्यूस होबो जते बेले कोरटा आमर सैचुरेटेड अवस्था रे थिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन्ट फिल्ड कॉयल क्यारी लो करेंट, गोटे सन्ट फिल्ड करेंट कौन करुची ना लो करेंट क्यारी करुची बट प्रोड्यूस भेरी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड दिस इज ड्यू टू, गोटे वर्तमान कौन कहला गोटे सन्ट फिल्ड कॉयल, आम जानी सन्ट फिल्ड कॉयल रो लो करेंट हाई रेजिस्टेंस से स्ट्रॉन्ग फील्ड मैग्नेटिक केमिति बनई पारुची से लार्ज नंबर ऑफ टर्न अछि, मु तुमको थ्योरी क्लास रे कहिछि सन्ट फिल्ड रेजिस्टेंस कौन थिन वायर मेड इन को पतला तार एंड अ लार्ज नंबर ऑफ टर्न ने मध्य तैयारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, द पोलैरिटी ऑफ ए डीसी जनरेटर इज रिवर्स बाय, मते वर्तमान डीसी जनरेटर रो पोलैरिटी की रिवर्स करिया को पड़े, मो कोन कले डीसी जनरेटर रो पोलैरिटी की रिवर्स करि परिबि ना फील्ड करंट रो टर्मिनल जदि मो रिवर्सिंग करि देबि, कहा टर्मिनल ना फील्ड करंट टर्मिनल जदि रिवर्स कर देबि मो डीसी जनरेटर पोलैरिटी कोन हबो ना रिवर्स हे जिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मॉल डीसी मशीन एंड जनरली हैव डैश पोल, गोटे छोटो जनरेटर रो केतेटा पोल थाए मिनिमम ना गोटे छोटो जनरेटर रो मिनिमम दीटा पोल, गोटे पोल तो नॉर्थ केबे होबो नि ना नॉर्थ आउ साउथ दीटा पोल थाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश इन ए डीसी मशीन आर मोस्ट कॉमन, को पोल मोस्ट कॉमन ना फोर पोल डीसी मशीन टा मोस्ट कॉमन, जदि मोस्ट कॉमन पचारिला फोर पोल हबो, जदि स्मॉल डीसी मशीन पचारला जनरली केतेटा पोल थाए ना दीटा पोल, फर्स्ट वन आंसर रे दीटा पोल कहला माने स्मॉल डीसी मशीन, चारटा पोल कहला माने हमर कोन ना कॉमन पोल बोली तमे जानि परि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नेटिक फील्ड इन ए डीसी जनरेटर इज प्रोड्यूस बाय, कहला ए जो डीसी जनरेटर रे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होउची किए करूची ना इलेक्ट्रोमैग्नेट करूची, मने रखिबो डीसी जनरेटर रे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होउची
ये करुची ना इलेक्ट्रोमैग्नेट द्वारा आमर कौन ना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए डीसी जनरेटर, इन ए डीसी जनरेटर इन द केस ऑफ रेजिस्टेंस ऑफ द फील्ड वाइंडिंग इंक्रीज द आउटपुट वोल्टेज। कौन क्वेश्चन ने कहला बुझिया को ध्यान से चेष्टा कर। गोटे डीसी जनरेटर रे फील्ड वाइंडिंग रेजिस्टेंस बढ़ी गला, फील्ड वाइंडिंग रेजिस्टेंस इंक्रीज कला माने बढ़ी गला, वोल्टेज रे कौन प्रभाव पके मन रखिबो डिक्रीज हो, रेजिस्टेंस माने वोल्टेज ड्रॉप, रेजिस्टेंस बढ़ी गले को हिसाब रे वोल्टेज बढ़िबो, वोल्टेज कौन हबो ना कमिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद द इंक्रीज इन फील्ड एक्साइटेशन ऑफ ए डीसी जनरेटर इज जनरेटेड ईएमएफ। पचारिला जत्ते बेले आमरे फील्ड एक्साइटेशन को इंक्रीज करूचे गोटे डीसी जनरेटर रे से जनरेटेड ईएमएफ से तो कौन प्रभाव करिवो, कौन प्रभाव पकेबो, इंक्रीज अप टू लिमिट देन रिमेन कांस्टेंट। फर्स्ट इंक्रीज हबो किछि समय पाए तापरे लिमिट कांस्टेंट रहबो, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म जत्ते बढ़ेले मध्य वोल्टेज रो वैल्यू बढ़िबो नाही। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए फोर पोल डीसी मशीन हैज अ डैश मैग्नेटिक सर्किट। जत्तेटा पोल सेतेटा मैग्नेटिक सर्किट, चारिटा पोल माने गोटे डीसी मशीन रो चारिटा मैग्नेटिक सर्किट हबो, केतेटा पोल ना चारिटा पोल, केतेटा मैग्नेटिक सर्किट हबो ना चारिटा मैग्नेटिक सर्किट हबो। नेक्स्ट इंपोर्टेंट पॉइंट, आर्मेचर, डीसी जनरेटर जान होची आर्मेचर, ए आर्मेचर जोगु कोन ईएमएफ इंड्यूस होच हला। आर्मेचर रो जत्ते किटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अस एटा गेट रे पडितला, गेट जानिछ सबटु इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग रो टॉपेस्ट एग्जाम, गेट माने ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट इन इंजीनियरिंग हला 1900 आउ आईईएस इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस रे पडितला 2013 मसिया रे। कोन पडितला क्वेश्चन टा, द इंड्यूस ईएमएफ ऑफ आर्मेचर कंडक्टर डीसी मशीन, जो इंड्यूस ईएमएफ होउची आर्मेचर गोटे डीसी मशीन रे से को प्रकार ईएमएफ प्रोड्यूस करूची ना ट्रापीजोडियल से पचारिबो, ईएमएफ जो इंड्यूस होउची सेटा को शेप रे ना ट्रापीजोडियल शेप रो। नेक्स्ट क्वेश्चन, द आर्मेचर एमएमएफ वेवफॉर्म इन ए डीसी मशीन। म जदी आर्मेचर कथा पचारिला एमएमएफ माने मैग्नेटोमोटिव फोर्स रो वेवफॉर्म केमितिया ना ट्रायंगुलर, ए क्वेश्चन ने तमे फसि जियो पिला माने ट्रापीजोडियल मार दबा आंसर, एमएमएफ एटी पचारिछि ईएमएफ नो, आर्मेचर एमएमएफ वेवफॉर्म ऑफ ए डीसी मशीन कोन ना ट्रायंगुलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए डीसी जनरेटर टाइप ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूस बाय द आर्मेचर। डीसी जनरेटर रो आर्मेचर रे को प्रकार इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होउची ना डीसी जनरेटर रो आर्मेचर रे एसी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होउची, पचारिबो डीसी जनरेटर रो आर्मेचर रे को प्रकार इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होउची एसी ना डीसी, आर्मेचर रे ऑलवेज एसी प्रोड्यूस हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रोक्सीमेटली थिकनेस ऑफ द लैमिनेशन ऑफ ए डीसी मशीन। एटा बारंबार एग्जाम रे पचारुची, पचारुची कौन ना डीसी मशीन जो लैमिनेशन करा जाउची तारो रेंज केते थिकनेस रो 0.35 mm टू 0.5 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्मेचर कॉइल ऑफ ए डीसी मशीन यूजुअली मेड ऑफ। आर्मेचर कॉइल टा डीसी मशीन नो कोथरे तयारी ना आर्मेचर कॉइल टा डीसी मशीन नो कॉपर रे तयारी, कोथरे ना कॉपर रे तयारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्मेचर करंट ऑफ ए स्टार्टिंग कैन बी रिड्यूस बाय कीपिंग। वर्तमान कोन कहला क्वेश्चन टा, आर्मेचर करंट स्टार्टिंग कैन बी रिड्यूस, वर्तमान मते स्टार्टिंग टमरे आर्मेचर करंट को मिनिमम करिवार अछि, कम करिवार अछि, मते कोन करिया को पड़िबो, आर ए माने आर्मेचर रेजिस्टेंस को मैक्सिमम करिया को पड़िबो, नहले फील्ड रेजिस्टेंस को मिनिमम करिवा को पड़िबो। हम पाखरे दुटा रेजिस्टेंस अछि, गोटे आर्मेचर रेजिस्टेंस, गोटे होछि फील्ड रेजिस्टेंस। जदि आर्मेचर रेजिस्टेंस को आर्मेचर करंट को कम करिया अछि ना, मते आर्मेचर रेजिस्टेंस रो वैल्यू बढ़े देले कमिजि, हमें जानिछे आई इज इक्वल टू वी बाय आर, रेजिस्टेंस ना बढ़ेले करंट कमिबो, को रेजिस्टेंस को बढ़ेबो ना आर्मेचर रेजिस्टेंस को मैक्सिमम करियो, आ फील्ड रेजिस्टेंस जेमिति आदि किछ मिनिमम रहिया कथा रहियो, कारण फील्ड रेजिस्टेंस सहित कोनोसी इफेक्ट देखैबोनी आर्मेचर करंट, कारण पैरेलल ले लागुछ ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर ए डीसी मशीन शंट रेजिस्टेंस एंड आर्मेचर रेजिस्टेंस वैल्यू। जो डीसी मशीन ने दुटा रेजिस्टेंस लागुछ, गोटे शंट रेजिस्टेंस गोटे आर्मेचर रेजिस्टेंस, हमें जानिछे शंट रेजिस्टेंस रो वैल्यू हाई 100 रु 300, आर्मेचर रेजिस्टेंस रो वैल्यू लो माने लेस देन 1 ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन, द टीथ ऑफ ए आर्मेचर ऑफ ए डीसी मशीन आर समटाइम्स स्क्यूड डाउन ड्यू टू, पचारिबो ए जो डीसी मशीन रो आर्मेचर को स्क्यूड करा जाउ छी, टीथ को तिरछा करा जाउ छी, क
कौन पाई ना वाइब्रेशन को रिड्यूस करिया पाई डीसी मशीन नो टीथ को हमें कौन करूचे ना स्क्यूड करूचे तिरछा करूचे। नेक्स्ट क्वेश्चन द मटेरियल यूज्ड फॉर ए आर्मेचर कोर ऑफ ए सिलिकॉन डीसी जनरेटर पचारिला आर्मेचर कोर टा डीसी जनरेटर कोथरे तयारी ना सिलिकॉन स्टील डीसी जनरेटर रो आर्मेचर कोर टा कोथरे तयारी ना सिलिकॉन स्टील ले तयारी। नेक्स्ट क्वेश्चन द रियल वर्किंग पार्ट ऑफ ए डीसी मशीन रियल वर्किंग पार्ट ए डीसी मशीन गोटे डीसी मशीन रो रियल वर्किंग पार्ट किए करूची ना आर्मेचर वाइंडिंग कारण डीसी मशीन रो मेन काम कौन ईएमएफ इंड्यूस करिवो किए ईएमएफ इंड्यूस करूची ना आर्मेचर वाइंडिंग रियल वर्किंग किए करूची डीसी मशीन रो ना आर्मेचर वाइंडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन द वेंटिलेटिंग डक्ट इन मोस्ट ऑफ ए डीसी मशीन आर कहला कौन ना वेंटिलेटिंग डक्ट जो डीसी मशीन नो केमितिया ना रेडियल अदरवाइज लॉन्गिट्यूडिनल वेंटिलेटिंग डक्ट ऑफ ए डीसी मशीन जो प्रोवाइड करा जाउ छी को बलिया ना रेडियल एज वेल एज लॉन्गिट्यूडिनल प्रोवाइड करा जाउ। नेक्स्ट क्वेश्चन आर्मेचर फ्लक्स इज डैश विद रिस्पेक्ट टू मेन फील्ड फ्लक्स और मेन फील्ड पोल पचारिबा आर्मेचर फ्लक्स आ मेन फील्ड फ्लक्स सहित रिलेशन कोन अछि ना स्टेशनरी अछि गोटे डीसी मशीन रे आर्मेचर फ्लक्स आ मेन फील्ड फ्लक्स कोन अछि ना स्टेशनरी अछि। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए डीसी मशीन ने कोन ना करंट एंड ईएमएफ इन द आर्मेचर आर अल्टरनेटिंग पचारला डीसी मशीन रे जो करंट बा ईएमएफ इंड्यूस होउची आर्मेचर रे तार नेचर कोन ना अल्टरनेटिंग रो नेचर मन रखिबो डीसी मशीन ने जो करंट प्रोड्यूस होउची जहा ईएमएफ प्रोड्यूस होउची तार नेचर कोन ना ऑलवेज एसी। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए रोटेटिंग मशीन दैट प्रोड्यूस पार्ट व्हिच हाउस ऑफ द कंडक्टर एंड इन व्हिच ईएमएफ इंड्यूस ऑन द कंडक्टर यूटिलाइज कर पचारिला सबुतक क्वेश्चन नो कोन कहउची ना किए इंड्यूस ईएमएफ करूची ना आर्मेचर सहाय्य रे आमे कोन इंड्यूस ईएमएफ करूची। नेक्स्ट क्वेश्चन द आर्मेचर एमएमएफ ऑफ ए डीसी मशीन आर्मेचर एमएमएफ रो काम कोन जो करूची कोन ना ट्रायंगुलर स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन एंड रोटेट द स्पीड ऑफ आर्मेचर आर्मेचर एमएमएफ रो काम कोन ना ट्रायंगुलर स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन करिवो प्लस कोन करिवो रोटेट करिवो स्पीड ऑफ आर्मेचर। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए डीसी मशीन द आर्मेचर एमएमएफ गोटे डीसी मशीन ने आर्मेचर एमएमएफ रो काम कोन ना स्टेशनरी विथ रिस्पेक्ट टू फील्ड पोल बट रोटेटिंग विथ रिस्पेक्ट टू आर्मेचर डीसी मशीन ने आर्मेचर एमएमएफ रो रिस्पेक्ट कोन ना स्टेशनरी से सब वाले रहिबो फील्ड पोल सहित बट रोटेटिंग रहिबो कोन ना आर्मेचर सहित। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए ट्रायंगुलर एमएमएफ वेव इज प्रोड्यूस्ड बाय द एयर गैप ऑन इलेक्ट्रिकल मशीन सच वे प्रोड्यूस बा कहा द्वारा इलेक्ट्रिकल मशीन प्रोड्यूस होउची ना रोटर ऑफ ए डीसी मशीन एयर गैप कहा द्वारा प्रोड्यूस होउची ना रोटर द्वारा कोन होउची ना एयर गैप प्रोड्यूस होउची। तापर इंपोर्टेंट टॉपिक हमें आरंभ कोन करिबा ना कम्यूटेटर जे कोनोसी एग्जाम दियो कम्यूटेटर 100% क्वेश्चन आसुची पचारिबो इन्सुलेटर यूज्ड इन ए कम्यूटेटर कम्यूटेटर रे को प्रकार इन्सुलेशन व्यवहार करा जाउची ना कम्यूटेटर रे आमर माइका इन्सुलेशन व्यवहार करा जाउची कम्यूटेटर रे को प्रकार इन्सुलेशन ना कम्यूटेटर रे माइका इन्सुलेशन व्यवहार करा जाउची। क्वेश्चन नंबर 2 इन ए कम्यूटेटर विल कन्वर्ट डैश इन ए डीसी जनरेटर एंड डैश इन ए डीसी मोटर पचारिला ए कम्यूटेटर डीसी जनरेटर रे कोन कन्वर्ट करूची ना एसी को डीसी रे किए कन्वर्ट करूची ना कम्यूटेटर डीसी को एसी रे किए कन्वर्ट करूची ना कम्यूटेटर डीसी जनरेटर पई एसी रो डीसी डीसी मोटर पई डीसी रो एसी। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए डीसी जनरेटर करंट थ्रू द एक्सटर्नल सर्किट फ्रॉम द आर्मेचर गोटे डीसी जनरेटर रे करंट जो सप्लाई करूची आणुची एक्सटर्नल सर्किट टू आर्मेचर किए आणुची ना कम्यूटेटर एंड ब्रशेस एक्सटर्नल सर्किट टू किए आणुची कम्यूटेटर आर्मेचर टू किए आणुची ना ब्रशेस आणुची एटा देखो एटा आर्मेचर रो डायग्राम देछि एटा शाफ्ट डायग्राम देछि एटा कम्यूटेटर डायग्राम देछि एटा ब्रश डायग्राम देछि फिगर देखो ध्यान से एटा आर्मेचर रो डायग्राम
এটা সাফটর ডায়াগ্রাম, এটা কমিউটেটর ডায়াগ্রাম, এটা ব্রশর ডায়াগ্রাম, এই ডায়াগ্রাম বেড়ে বেড়ে পচারুছি। এটা আইটিআই লেভেল এক্সাম আছে, ডিপ্লোমারে নাই। ইন এ ডিসি জেনারেটর কমিউটেটর আক্ট আজে ডিসি জেনারেটর কু কমিউটেটর কু অদর না কম কুয়া যাউছি না মেকানিক্যাল রেক্টিফায়ার। ডিসি জেনারেটর রে কমিউটেটর কু আমি কোন কহুছি না মেকানিক্যাল রেক্টিফায়ার। নেক্সট কোশ্চেন, the main purpose of a commutator in a dc generator, commutator ro main kaam kon dc generator re na ac to dc convert karibo, commutator ro kaam kon dc generator re na ac to dc se convert karibo. Next question, the maximum allowable voltage in a adjacent segment, very important question, e question tumhe dekhi rakhibo, maximum allowable voltage between adjacent segment re kete na 30 ru 40 volt, maximum allowable voltage kete na 30 to 40 volt. Next question, the function of a commutator in a dc machine generate, the function of a commutator dc machine kon generate karuchi na alternating current through unidirectional current pacharibo, function of commutator in a dc machine ne commutator ra kaam kon na alternating current ko unidirectional current re convert karuchi. Next question, in a dc generator as designed to develop armature voltage not exceeding 650 volt because the limitation of commutator, pacharila kon in a dc generator develop armature voltage not exceeding 650 volt because the limitation of kon commutator. Next question, ye commutator segment are made of, commutator segment ta kothre tiyari na commutator segment ta hard drawn copper tiyari. কমোটেটর সেগমেন্টটা কোথেরে তিয়ারি, কমোটেটর সেগমেন্টটা হাড্রন কপরে তিয়ারি। নেক্সট কোশ্চেন, দ রিজন অফ স্পার্কিং অফ এ ডিসি মেশিন, কোন পাই রিজন অফ স্পার্কিং যোতু ড্রিফট কমোটেটর যোগু আমার কোন না স্পার্কিং প্রোডিউস হউচি ব্রশ রে পচারিব, কাহা যোগু ড্রিফট ব্রশ রে স্পার্কিং প্রোডিউস হউচি না ড্রিফট কমোটেটর যোগু ব্রশ রে স্পার্কিং প্রোডিউস হউচি। নেক্সট কোশ্চেন, the commutator segment are connected to armature conductor by means of, commutator segment are connected armature conductor by means of kaha dwara na copper locks dwara sire connected hai. In a commutator mica is harder than copper, gote commutator e kie adhika parimana rauchi copper na mica, na mica ta sabu bade harder than copper. Next question, the commutator of a dc machine act as a, commutator dc machine ne kaha bhalia kaam karuchi na gote full wave rectifier bhalia, eta very important question, ssc je 3 ne padithila, ssc je 2017 re padithila, 2014 re padichi, commutator ta dc machine ne kaha bhalia kaam karuchi na commutator ta dc machine ne full wave rectifier bhalia kaam karuchi. Next question, in a dc generator the principle of induced emf generated by, গোটে ডিসি জেনারেটর যে রিপল, ডিসি জেনারেটর যে রিপল ইন দ ডাইরেক্ট ইএমএফ জেনারেটর প্রডিউস বাই কিয়ে না ইউজিং কম্পিউটেটর উইথ লার্জ নম্বর অফ সেগমেন্ট, গোটে কোন না রিপল ফ্যাক্টর কু ডিসি জেনারেটর রে রিডিউস করিয়া পাই আমি কোন করুছি না লার্জ নম্বর অফ কম্পিউটেটর সেগমেন্ট কো আমি কোন না ব্যবহার করুছি। নেক্সট কোশ্চেন, ইন কেস অফ ডিসি মেশিন ওয়াইন্ডিং নম্বর অফ কম্পিউটেটর সেগমেন্ট ইজ ইকুয়াল টু, গোটে ডিসি মেশিন নে number of commutator segment is equal to kaha sahita saman na number of armature coil sahita saman, gote dc machine ne number of commutator segment kaha sahita saman na number of armature coil sahita saman. In a dc generator without commutator, dc generator ru jodi commutator tame kadhi dabo eta ko bhalia behave karibo seita ac generator he jibo, mone rakhibo dc generator ru jodi commutator ta tame kadhi daucho se kaha bhalia behave karibo na ac generator bhalia behave karibo. Tapra asila brush and bearing, important topic brush and bearing, kon kon question asichi dekho, in a dc generator the brush tension is very important function, the excessive brush the tension ho পচারলা কোন ইন এ ডিসি জেনারেটর ব্রশ টেনশন দউ দউচি কোন পাই ওভার দ ওভারহিট দ কমিউটেটর এন্ড উইয়ার আউট দ সারফেস,
ओवरहीट जो कम्यूटेटर होउछि सेति पई कोन आमे ब्रश टा को व्यवहार करूछि। नेक्स्ट क्वेश्चन पचारिला कार्बन ब्रश आर यूज्ड टू इलेक्ट्रिक मोटर, जो आमे इलेक्ट्रिक मोटर रे जो कार्बन ब्रश व्यवहार करूछु तार काम कोन, कोन पई आमे कार्बन ब्रश को प्रिफर करूछु, कोन पई ना प्रोवाइड पाथ फॉर फ्लो ऑफ करंट एंड प्रिवेंट द स्पार्किंग ड्यूरिंग कंप्रेशन। फर्स्ट काम कोन करंट फ्लो करिया पई, सेकंड काम कोन स्पार्किंग को कम करिया पई। पचारिबो ब्रश कम कम पई आमे कार्बन ब्रश व्यवहार करूछु, फर्स्ट काम होची सेतरे करंट पास करिवो आउटपुट रे आमे पाइबा, सेकंड काम कोन होची ना कम्यूटेशन समय रे जो स्पार्किंग होबो ताकु कम करिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन द बियरिंग यूज्ड टू सपोर्ट द रोटर शाफ्ट आर जनरली, रोटर शाफ्ट को सपोर्ट करिया पाइ को प्रकार बियरिंग व्यवहार करा जाउची ना बॉल बियरिंग, को बियरिंग ना बॉल बियरिंग, काम कोन ना सपोर्ट द रोटर शाफ्ट, रोटर शाफ्ट को सपोर्ट करिया पाइ आमे कोन व्यवहार करूची ना बियरिंग व्यवहार करूची। नेक्स्ट क्वेश्चन कोन कहिला ना द ब्रशेस ऑफ ए डीसी मशीन आर मेड ऑफ कार्बन, कार्बन ब्रश कोन पाइ डीसी मशीन ने आमे प्रिफर करूची that to reduce wear and tear of the commutator, wear and tear mane kon exactly frictional losses ko se kahuchi waha ko reduce kariya pai ame carbon brush byabahar karuchu na wear and tear mane wear and tear exactly kahila mane tame frictional loss ko bujhi। next question the brush of a dc machine are made of, dc machine brush ta ko thare tiyari na dc machine brush ta carbon ne tiyari, dc machine brush ta ko thare tiyari कार्बन ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन ब्रश आर प्रोवाइडेड इन ए डीसी मशीन, जो डीसी मशीन ने ब्रश लागुची तार काम कोन ना पाथ करिवो फ्लो ऑफ करंट, करंट प्रोवाइड करियो कोन करंट फ्लो पे गोटे पाथ प्रोवाइड करियो, ए क्वेश्चन ता बारंबार तो माइंड रे स्ट्राइक हे जोनी कोन ना कार्बन ब्रश रो काम कोन करंट पाथ फ्लो करिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन द फंक्शन ऑफ ए ब्रश ऑफ ए जनरेटर, जेनरेटर रे जो ब्रश व्यवहार करूची तार काम कोन कलेक्ट द करंट फ्रॉम द कम्यूटेटर, ब्रश रो काम कोन से कलेक्ट करिवो करंट कोठु कम्यूटेटर रो कलेक्ट करिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन ब्रश ऑफ ए डीसी मशीन आर नॉर्मली प्लेस्ड इन इलेक्ट्रिकली, पचारिची ब्रश कोठि लागुची ना इंटरपोलर रीजन, ब्रश कोठि प्लेस करा जाउची ना डीसी जनरेटर पोल नाही इंटरपोलर पोल मझिरे जो गोटे इंटरपोलर रीजन अछि एठी कोन ना ब्रश हमरो प्रेजेंट रहउछ। नेक्स्ट क्वेश्चन द ब्रश कांटेक्ट लॉसेस इन ए डीसी मशीन, जो ब्रश कांटेक्ट लॉस होउछ डीसी मशीन में से कहा सहित डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ना करंट सहित, मने रखिबो डीसी बुक टा नबो ठीक अछि हला मो तुमको इन्फॉर्म कर देबी बुक टा पीडीएफ टा गोटे नुआ बैच लॉन्च करिछु सेथरे तुमको पीडीएफ सब मिलबा ना ठीक अछि किछ वरीड वन द ब्रश कांटेक्ट लॉसेस ऑफ ए डीसी मशीन, ब्रश कांटेक्ट लॉस कहा ऊपर डीसी मशीन ने डिपेंड करूची ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द करंट, डीसी मशीन ने ब्रश टा कहा ऊपर डिपेंड करूची ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करंट ऊपर डिपेंड करूची। नेक्स्ट इन ए डीसी जनरेटर सप्लाई टू द एक्सटर्नल लोड टैप थ्रू, डीसी जनरेटर रे जो सप्लाई करा जाउची एक्सटर्नल लोड को कहा सहित ना ब्रश एंड कम्यूटेटर सहित कोन करूची ना सप्लाई करूची। नेक्स्ट क्वेश्चन द वोल्टेज ड्रॉप ऑफ ए द वोल्टेज ड्रॉप फॉर ए ब्रश कैन बी एक्सप्रेस इन द लिस्ट, पचारूची को ब्रश रे लिस्ट वोल्टेज ड्रॉप होची ना मेटल ग्राफाइट ब्रशेस, को ब्रश रे लिस्ट वोल्टेज ड्रॉप होची ना मेटल ग्राफाइट ब्रशेस रे हमर कोन ना लिस्ट वोल्टेज ड्रॉप होची। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए क्लॉक वाइज रोटेटिंग लोडेड, इन ए क्लॉक वाइज रोटेटिंग लोडेड डीसी जनरेटर ब्रश हैव द शिफ्ट ऑपरेशन टू ओवर ए कंपाउंड जनरेटर, पचारिबो क्लॉक वाइज रोटेशन ने जो ब्रश शिफ्ट करूची को वाइज क्लॉक वाइज ना एंटी क्लॉक वाइज, मने रखिबो डीसी जनरेटर जतले ब्रश शिफ्ट करिबो क्लॉक वाइज शिफ्ट करिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन विड्थ ऑफ ए कार्बन ब्रश शुड बी इक्वल, कार्बन ब्रश रो विड्थ केते ना 2 टू 3 कम्यूटेटर सेगमेंट, केते इंपोर्टेंट है क्वेश्चन 2 टू 3 कम्यूटेटर सेगमेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्यू टू मैग्नेटिक सैचुरेशन द फ्लक्स पर पोल इन ए डीसी मशीन विथआउट ब्रश शिफ्ट, गोटे ड्यू टू मैग्नेटिक सैचुरेशन समय द फ्लक्स पर ए यूनिट डीसी मशीन ब्रश शिफ्ट कौन कर डिक्रीज जेनरेटर एंड मोटर ऑफ द लोड, कहा उपरे ना डिक्रीज बोथ जेनरेटर एंड मोटर ऑफ द लोड। द ब्रश आर ए डैश इन शेप, वर्तमान ब्रश रो को प्रकार शेप अछि ना ब्रश जो लागुछि तार रेक्टेंगुलर शेप एबोलिया कोन एडु साइड क्वेश्चन पचार दबो जनरल क्वेश्चन तमे कहि परिबोनि कोन द ब्रश रो शेप को बोलिया ना ब्रश रो शेप होछि रेक्टेंगुलर शेप। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन ब्रश आर यूज्ड इन ए डीसी मशीन बिकॉज़, डीसी मशीन ने जो कार्बन ब्रश व्यवहार करा जाउछि तार काम कोन ना डीसी मशीन ने जो कार्बन ब्रश व्यवहार करा जाउछि तार काम होउछि लुब्रिकेंट एंड पॉलिशिस द कम्यूटेटर, काम कोन कोन पई कार्बन ब्रश प्रिफर करा जाउछि ना तार लुब्रिकेंट आ पॉलिशिस ऑफ द कम्यूटेटर करूछि। नेक्स्ट क्वेश्चन, द पोटेंशियल डिफरेंस जनरेटेड बिटवीन द एंड ऑफ द कॉइल इज ट्रांसमिटेड टू द आउटपुट टर्मिनल, पचारुछि गोटे जेनेटेड ईएमएफ जो होची, जो आउटपुट टर्मिनल ले किए कलेक्ट करुची ट्रांसमिट करुची ना ब्रशेस, मन रखिब ब्रश सहाय्य आमे कौन सब आउटपुट लोड को आम प्रोभाइड कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, द ब्रश कंटाक्ट रेजिस्टेंस कैन बी मिनिमाइज बाय, ब्रश कंटाक्ट रेजिस्टेंस को केमिति मिनिमाइज करिबा, मोर एरिया अफ द ब्रश एंड मोर ब्रश टेनसन, एरिया अधिक कले रेजिस्टेंस कमी जीवो, आमे रेजिस्टेंस रो फार्मूला कोन जानि रो एल बाय ए, एरिया अधिक कले रेजिस्टेंस कमी जीवो, आउ कोन करिया पड़िबो ब्रश रो टेंशन टा को मध्य अधिक करिया पड़िबो। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉपर ब्रशेस ऑन ए डीसी मशीन आर यूज, कॉपर ब्रश आमे कोन पई व्यवहार करूछु डीसी मशीन ने ना लो वोल्टेज हाई करंट एप्लीकेशन ने आमे कॉपर ब्रश व्यवहार करूछु, ए क्वेश्चन ता भी 100% इंपोर्टेंट, कौन पाई आमे डीसी मशीन ने कॉपर ब्रश व्यवहार करूचु ना जो जगह रे लो वोल्टेज आउ हाई करंट दरकार से जगह रे आमे को ब्रश प्रिफर करूचु ना कॉपर ब्रश प्रिफर करूचु। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए डीसी जनरेटर ब्रशेस आर यूज्ड, डीसी जनरेटर ब्रशेस रो काम कौन, कौन पाई आमे ब्रशेस को व्यवहार करूचु ना कलेक्ट करिवो करंट विदाउट एनी स्पार्किंग, बिना स्पार्किंग रे से कोन करिवो ना कम्यूटेटर रु कलेक्ट करि परिवो करंट, ब्रशर काम कौन ना कलेक्ट करिब करेंट केमितिया ना विथाउट एनी स्पार्किंग, बिना स्पार्किंग रे से कोन करिब ना कम्यूटेटर रु कलेक्ट करेंट करिब। नेक्स्ट क्वेश्चन, द नंबर ऑफ ब्रशेस इन ए कम्यूटेटर डिपेंड्स अपॉन, नंबर ऑफ ब्रशेस कम्यूटेटर कहा ऊपर डिपेंड करिब ना केते अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट टू बी कलेक्टेड, केते परिमाण रो इलेक्ट्रिक करंट से कलेक्टेड करूची सही अनुसार कौन ना नंबर ऑफ ब्रशेस कौन करिबो ना डिपेंड करिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन, टू अवॉइड द फॉर्मेशन ऑफ द ग्रुप इन ए कम्यूटेटर, कम्यूटेटर रे ग्रुप कोन पे फॉर्मेशन करा जाउची ना अवॉइड कोन करूची अमाउंट ऑफ ए सॉरी सॉरी अवॉइड फॉर्मेशन ग्रुप इन द कम्यूटेटर, कम्यूटेटर रे कोन पे ना ब्रश इन ऑपोजिट पोलैरिटी टू शुड ट्रैक ईच अदर, टू अवॉइड फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप कोन पे करा जाउची process in opposite polarity re should be track each other, tapara asila interpole or compoles, dekho interpole other na hoji kon compoles pachala kon in a dc machine field flux and armature mmf एक्सिस कैन बी रेस्पेक्टेबिलिटी, कौन कहला इन ए डीसी मशीन ने जो फील्ड फ्लक्स एक्सिस अछि आ का एक्सिस अछि ना आर्मेचर एमएमएफ रो एक्सिस अछि अलोंग कोन ना डायरेक्ट एक्सिस अंडर इंटरपोलर एक्सिस, पचारिबो फील्ड एक्सिस रहइबो डायरेक्ट आ आर्मेचर एक्सिस रहइबो इंटरपोलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरपोल आर यूज्ड डीसी मशीन, पचारिजी जो डीसी मशीन ने आमे इंटरपोल व्यवहार करूछु तार काम कोन, कोन काउंटर द रिएक्टेंस वोल्टेज, कौन करिबो ना काउंटर एक्ट कौन करिबो ना रिएक्टेंस वोल्टेज को से कौन करिबो ना काउंटर एक्ट करिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरपोल आर मेंट फॉर, इंटरपोल कौन पई हम व्यवहार करूचो ना रिड्यूस द स्पार्किंग एट द कम्यूटेटर, कम्यूटेटर रे जो स्पार्किंग होची त
ताको रिड्यूस करिया पाई आमे कौन व्यवहार करूचु ना इंटरपोल। वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन एसएससी जेई 2008 रो क्वेश्चन कोन कहूची ना कम्यूटेट इंटरपोल रो काम कोन से स्पार्किंग रिड्यूस करबो कोठी ना कम्यूटेट। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए डीसी जनरेटर इंटरपोल फील्ड कॉल आर कनेक्टेड। कोटे डीसी जनरेटर रे इंटरपोल आउ फील्ड कॉल केमिति कनेक्शन होंती ना सीरीज कनेक्शन होंती कहा संगरे ना आर्मेचर वाइंडिंग संगरे। मने रखिबो कोटे डीसी जनरेटर रे इंटरपोल एंड फील्ड कॉल केमिति कनेक्शन होंती ना सीरीज कनेक्शन कहा सहित ना आर्मेचर वाइंडिंग सहित। नेक्स्ट क्वेश्चन द एमएमएफ प्रोड्यूस्ड बाय इंटरपोल इज प्रोपोर्शनल टू। जो इंटरपोल रे एमएमएफ प्रोड्यूस होउची जो इंटरपोल रे कोन प्रोड्यूस होउची ना एमएमएफ प्रोड्यूस होउची से कहा सहित प्रोपोर्शनल ना आर्मेचर करंट सहित प्रोपोर्शनल। एमएमएफ जो प्रोड्यूस होउची कहा सहित डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ना आर्मेचर करंट सहित। नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरपोल आर यूज्ड इन इंटरपोल कोठी व्यवहार करा जाउ जिसे लैप वाइंडिंग हो कि वेब वाइंडिंग हो जेकोणसी मशीन पाई हो इंटरपोल अमर कोन व्यवहार करा जाउ छी बोथ लैप वाइंडिंग आ वेब वाइंडिंग पाई इंटरपोल व्यवहार करा जाउ छी। नेक्स्ट क्वेश्चन द नंबर ऑफ पैरेलल पाथ सिंप्लेक्स वेब वाउंड जनरेटर। पचारिला पैरेलल पाथ वेब वाइंडिंग रे केतेटा पैरेलल पाथ ना फिक्स 2 वेब वाइंडिंग रे केतेटा पैरेलल पाथ ना वेब वाइंडिंग रे 2टा पैरेलल पाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन डायरेक्ट करंट मशीन आर अटैच विथ टू इंटरपोल इन ऑर्डर टू। पचारिला डीसी करंट मशीन रे जो अटैच करा जाउ छी इंटरपोल इंटरपोल व्यवहार करबा द्वारा दीटा काम होउ छी इंप्रूव करू छी कम्यूटेशन को अंडर लोडेड कंडीशन। कंडीशन कोन लोडेड कंडीशन ने केवल इंप्रूव करबो कम्यूटेशन किए ना इंटरपोल। नेक्स्ट क्वेश्चन द इंटरपोल ऑफ ए डीसी मशीन हैव टैपरिंग स्टेप। इंटरपोल रो स्टेप को भलिया एग्जाम रे आसुची ना टैपरिंग स्टेप कोन पई करा जायची ना रिड्यूस द सैचुरेशन इन द इंटरपोल। रिड्यूस करूची कोन ना सैचुरेशन करूची टैपरिंग स्टेप करिया द्वारा कोन होची ना रिड्यूस होची सैचुरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरपोल वाइंडिंग कनेक्टेड। इंटरपोल वाइंडिंग को केमिति कनेक्टेड करा जाउची ना इंटरपोल वाइंडिंग को सीरीज विथ आर्मेचर। इंटरपोल वाइंडिंग केमिति कनेक्टेड करा जाउची ना सीरीज विथ आर्मेचर। नेक्स्ट क्वेश्चन द फंक्शन ऑफ इंटरपोल। इंटरपोल रो काम कोन ना नलिफाई द रिएक्टेंस वोल्टेज एंड रिड्यूस द क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट। पुणी दीटा नुवा क्वेश्चन सिखिलो कोन ना इंटरपोल रो काम कोन नलिफाई करिवो रिएक्टेंस वोल्टेज को आउ रिड्यूस करिवो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट। वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोन ना क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट को नलिफाई करू। नेक्स्ट क्वेश्चन इन ए डीसी जनरेटर इंटरपोल वाइंडिंग कैरी। पचारिबो डीसी जनरेटर रे इंटरपोल वाइंडिंग कोन कैरी करूची ना आर्मेचर वाइंडिंग को कैरी करूची आर्मेचर करंट। नेक्स्ट क्वेश्चन द यूज ऑफ इंटरपोल इन ए डीसी जनरेटर। डीसी जनरेटर रे जो इंटरपोल व्यवहार करा जाउची डीसी जनरेटर रे जो इंटरपोल व्यवहार करा जाउची तार काम कोन इंप्रूव करिवो कम्यूटेशन। डीसी जनरेटर रे जो इंटरपोल व्यवहार करा जाउची तार काम कोन ना इंप्रूव करिवो कम्यूटेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन द इंड्यूस ऑफ इंटरपोल इन बिटवीन मेन पोल इंप्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ ए डीसी मशीन। पचारुची जो इंट्रोड्यूस करुची इंटरपोल बिटवीन मेन पोल भितरे को परफॉर्मेंस को इंप्रूव करुची ना काउंटर ईएमएफ इज इंड्यूस इन द कॉइल अंडरगोइंग कम्यूटेशन। केते बेले अंडरगोइंग कम्यूटेशन ने काउंटर इंड्यूस ईएमएफ थियो ताकु कोन करिवो ना इंप्रूव करिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरपोल आर ओन्ड विथ। इंटरपोल को का द्वारा ओन्ड करा जाउची ना हेवी गज ऑफ कॉपर वायर। इंटरपोल को का द्वारा ओन्ड करुचू ना हेवी गज कॉपर वायर द्वारा ओन्ड करुचू। In a DC machine, the interpole have tapering shape result. DC machine ne interpole ko co shape kara jauchi na tapering shape kara jauchi. Kono pai na increase in acceleration of commutation. Increase karuchi kono na acceleration of a commutation. Next question.
in a DC generator provide with interpole and compensating winding these two winding with respect to armature circuit in a series. Pocharuchi interpole winding kemiti connection kara jaichi na series. Next question. The size of interpole of a small pole as compared to main pole. जदि साइज आमर कंपेयर करिबा मेन पोल सहित इन ऑर्डर टू नॉट गेट सैचुरेशन कंपेंसेशन रही था इन ऑर्डर टू गेट नॉट सैचुरेशन हबा पाई. नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरपोल फ्लक्स इज सफिशिएंट टू इंटरपोल ले जत को फ्लक्स डेवलपमेंट होउची सफिशिएंट से कोन करूची ना न्यूट्रलाइज बोथ आर्मेचर रिएक्शन फ्लक्स एज वेल एज कम्यूटेटिंग ईएमएफ इंड्यूस इन द कॉइल. इंटरपोल फ्लक्स रो काम कोन ना न्यूट्रलाइज करूची बोथ आर्मेचर रिएक्शन फ्लक्स को एज वेल एज कम्यूटेटिंग इंड्यूसियन. नेक्स्ट क्वेश्चन द इंटरपोल ऑफ ए डीसी मशीन हैव टैपरिंग स्टेप कोन पाइन टैपरिंग स्टेप करा जाय छी ना रिड्यूस द सैचुरेशन. ए क्वेश्चन ता रिपीटेड. नेक्स्ट क्वेश्चन द पोलैरिटी ऑफ ए इंटरपोल वेरी इंपोर्टेंट इंटरपोल रो पोलैरिटी केमिति रहइबो ना सेम एज द मेन पोल अहेड इन केस ऑफ जनरेटर सेम एज द मेन पोल बिहाइंड पछर रहइबो मोटर रो आगरे रहइबो जनरेटर रो मेन पोल आगरे रहइबो. नेक्स्ट क्वेश्चन द इंटरपोल ऑफ एयर गैप इज डैश अंडर द फील्ड पोल वेयर डीसी मशीन डैश लार्जर देन द कोन कहिला द इंटरपोल एयर गैप जो इंटरपोल ले एयर गैप रहउची डैश कम रहउची ना अधिक रहउची ना अधिक रहउची द अंडर द फील्ड पोल टू टिके अधिक रहउची. एथि सहित नेक्स्ट क्लास रे हमें 4 नंबर पार्ट पढिबा आर्मेचर रो वाइंडिंग. जदि वीडियो टिक भल लागि थाए हम चैनल को कोन करिवो ना लाइक करिवो शेयर करिवो और सब्सक्राइब करिवो और यार क्लास रो पीडीएफ मध्ये कोन करियो डाउनलोड करिया पई इलेक्ट्रिशियन स्टडी पॉइंट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर फरक हो जाए.